लगता है मुझे सर्दी हो गई है। राजू को सर्दी हुई। राजू को सर्दी हुई। घबराओ मत मोबी, थोड़ी देर सो जाऊंगा तो ठीक हो जाऊंगा। अगर मम्मी यहाँ होती तो वो राजू को क्या देती? गरम गरम हल्दी वाला दूध। चलो। हाँ। बच गया। बच गया। अब थोड़ा अच्छा लग रहा है। थैंक यू दोस्तों। वेलकम। यही सही वक्त है। मोबी, जरा वो बुक यहाँ लाओगे? ये कैसे हुआ? वो था छींक बॉम्ब। तुमने मुझे क्या दिया? उस दूध में कुछ मिला हुआ था क्या? सर्दी की दवाई की रेसिपी। पर मुझे तो अब देखो क्या हो गया। दोस्तों, जो भी तुमने मुझे दिया उससे मुझे इतना पावर मिला कि मेरी छींक की वजह से चीजें गिर रही हैं। पर राजू नहीं, ऐसा तो नहीं। मैं तो मैंने तो वो बस तब तक मैं तब तक राजू देखो मेरे डोले शोले। सर, बहुत सारे वाटर राइड्स की सर्विसिंग नहीं हुई है। भीड़ ज्यादा होने की वजह से राइड्स पर असर पड़ सकता है। इसकी सर्विसिंग करानी चाहिए। हो चिंतामणि, चिंता मत करो। मनी के बारे में सोचो, मनी के बारे में। शार्क अटैक। राजू, ये तुम हो? चिंतामणि, ये सब क्या हो रहा है? मैंने तो पहले ही कहा था सर। माइटी आ गया। वो देखो। ये माइटी ने हमें बचा लिया। मुझे कोई सुरक्षित जगह ढूंढनी होगी इन सबको नीचे उतारने के लिए। ओ माइटी, हमें बचा लो। ये सब मेरी गलती है। अगर मैंने चिंतामणि की बात सुन ली होती और वाटर राइड्स की मरम्मत करवाई होती तो आज ये नौबत नहीं आती। माइटी, पानी के नीचे और पार्क के बीचों बीच एक बड़ा वाटर प्लग है। अगर तुम उसे निकाल दो तो पार्क का सारा पानी निकलकर उसमें चला जाएगा। एक्टिवेट अंडर वाटर मोड।
प्लग कहीं फंस गया है। इसे ढीला करना होगा। ये माइटी! कितने बज गए? बच्चों, क्या तुमने पानी के मजे लिए? मिस, पानी ने ही हमारा बहुत मजा ले लिया। मुराका, बच्चे स्कूबा डाइविंग के मजे ले रहे हैं, हाँ? पर जब वो बाहर निकलेंगे तो सारे के सारे बच्चे मेरे हाथों की कठपुतलियां होनी चाहिए। उसके दोस्तों में माइक्रोचिप प्लांट कर दिया है मैंने। शाबाश मुराका, शाबाश। अपने दोस्तों से लड़ना बहुत मुश्किल होगा सुपर हीरो माइटी राजू के लिए। ओह हाय दोस्तों, तुम लोगों के लिए जूस लेकर आया हूँ। ये क्या कर रहे हो तुम लोग? मुझे क्यों? दोस्तों, क्या हुआ है तुम लोगों को? मुझे क्यों अटैक कर रहे हो? ओह, अब तक मुझे लगा ये सब स्कूबा डाइविंग का असर है। ये तो दुश्मनों की चाल है। टिकटॉक, टाइम फॉर माइटी राजू। मोबी, कम ऑन। खन्ना अंकल, माइटी राजू हियर। डार्क विंड जेल से फरार हो गया है, तुम पर हमला करने की कोशिश कर सकता है। वहाँ डार्क विंड जेल से फरार हो गया है और यहाँ मेरे दोस्त होश खो बैठे हैं। इसके पीछे डार्क विंड का ही तो हाथ नहीं। हेलो, कुछ नहीं अंकल, आप बीच आइलैंड पहुँच जाइए। यहाँ थोड़ी सी गड़बड़ चल रही है। ओके राजू। मुझे एक बार पूरा एरिया छान मारना होगा। कहीं डार्क विंड अपना डेरा यहाँ तो नहीं जमा के बैठा है। अच्छा, तो यहाँ छुपे बैठे हो। मैं ट्रैप्ड। ठीक करो मेरे दोस्तों को। जेल से भाग निकला था एक, पर अंदर जाएंगे दो। इनको ले जाइए खन्ना साहब। मेरा सर फट रहा है। मेरा भी राजू, एक बहुत बुरा सपना आया था। सपने में हम तुमसे लड़ रहे थे। जूली, ऐसा कुछ नहीं हुआ। वो एक सपना ही था। ये लो, जूस पियो तुम।